हेलो फ्रेंड्स, मु प्रियंका आपनको आम यूट्यूब चैनल रे अनेक अनेक स्वागत। फ्रेंड्स, आसंता 24 घंटा पर्यंत ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा लगी रहिबो। ढेंकानाल, अनुगुल समेत कटक, खोर्धा, नयागढ़, जाजपुर, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक जिलार केतेक स्थान में घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा हेबो। ताहाकु दृष्टि रखी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु 9टी जिला येलो वार्निंग जारी करा जायछि। एसहित उत्तर उपकूल ओडिशा समेत केन्दुझर, मयूरभंज, संबलपुर और देवगढ़ में घड़घड़ी सहित वज्रपात होबार आशंका रही। 15 तारिख पूर्वाह्न ठारू 16 तारिख सकाळ पर्यंत उपकूल ओडिशा समेत बलांगीर, नुआपड़ा, बौद्ध, कलाहांडी, कंधमाल जिलार अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सहित वज्रपात होगा नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षरु आकलन करा जायछि। तेबे फ्रेंड्स, पाणीपाग केन्द्र निर्देशक HR विश्वास कहवा अनुଯାयी गत 24 घंटा मध्य कंधमाल समेत दक्षिण उपकूल ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होइछि। उत्तर अभ्यंतरण ओडिशा रे वर्षा परिमाण सामान्य कम रही। उपकूल ओडिशा रे वर्षा होइछि। तेलंगाना उपरे थिबा अवपात प्रभाव ओडिशा उपरे पड़िबो नाही। तेबे पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर ठारू पूर्व केन्द्रीय आरब सागर पर्यंत एक ट्राप लाइन जाउथिबारु आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न जिले में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। मत्स्यजीवी लगी कौनसी सतर्क सूचना नहीं। तेबे पाणीपाग विभाग कहिछि उपकूल ओडिशार अनेक स्थान एवं अभ्यंतरण अंचलर अल्प केतेक जगार गुरुवार वर्षा संभावना अछि। बालेश्वर, भद्रक, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, गंजाम, गजपति, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, बलांगीर, नुआपड़ा, बौद्ध, कलाहांडी, कंधमाल जिले में प्रबल वर्षा होइपारे। 17 रे आउ एक लघुचाप संभावना थिबारु पुणी दक्षिण ओडिशा रे वर्षार परिमाण बढ़िबो। तेबे फ्रेंड्स, ओडिशार विभिन्न जिले में आउरी 24 घंटा धरी प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। तेबे फ्रेंड्स, यह थिला आजर वीडियो। जदि फ्रेंड्स आमरी खास वीडियो आपको पसंद आसला तेबे लाइक एवं से निश्चय भाव में करंतु। ता सहित फ्रेंड्स यहीपरि नुआ नुआ अपडेट पाइबा मो चैनल सहित जोड़ी रहंतु। धन्यवाद फ्रेंड्स।